अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको मदर के साथ दिखाएंगे। ये देखिए मदर वहाँ जा रही है, मदर जा रही है, मदर यहाँ पे मौजूद। ये इसके बच्चे तो ये इसके दो बच्चे हैं, ये दोनों बच्चे सोए हुए हैं और ये मदर यहाँ पे खड़ी हुई बैठी। जैसे ही मैं भी हटूँगा ये वापसी आ जाएगी। तो बहुत अच्छा लगता है, रोज़ इसको देखते हैं, बहुत मज़ा अच्छा लगता है। मैं तो अंडे जब ये 2 अंडे रखे हुए थे तब से मैं देख रहा हूँ इनको।